गाइस आपने गिरगिट को तो रंग बदलते देखा होगा, लेकिन अगर हम आपसे कहें कि एक बिल्ली ऐसी है जो कि गिरगिट की तरह रंग बदल सकती है तो शायद आप लोग यकीन ना करें, लेकिन यह सच है। जी हां गाइस, गुजरात के किशोर गायकवाड़ के घर में एक ऐसी बिल्ली है जो कि अपना रंग बदल सकती है। और यही नहीं, इस बिल्ली के शरीर में कई आकृतियां भी बनती हुई दिखाई देती हैं। इस बिल्ली की खासियत जानने के बाद कई लोगों ने इस बिल्ली को खरीदने की पेशकश भी की है, लेकिन किशोर ने इस बिल्ली को बेचने से इनकार कर दिया। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि लोगों ने इस बिल्ली की कीमत 55 करोड़ रुपए तक लगा दी है। गाइस, क्या आपने इससे पहले तक इस बिल्ली के बारे में सुना था? कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। अब हमारे YouTube के वीडियोस YouTube से भी पहले देखें हमारी A2 ऐप पर। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, डाउनलोड राइट नाउ।